الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو پچھلے ہفتے سیرت کے درس میں یہ بات آپ کے سامنے آئی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی اور پہلی وحی کے نزول کے وقت کیفیت کیا بنی، حالات کیا بنے، وہ تفصیلات آپ کے سامنے پیش کی گئی تھی. اور آخری بات جو تھی اس میں وہ یہ تھی کہ یہ پانچ آیتیں اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ پانچ آیتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جبرائیل علیہ السلام لے کر کے آئے تھے اور آپ کو پڑھنے کے لیے کہا تھا. ان پانچ آیتوں میں پہلا جو لفظ تھا وہ ہم نے آپ کو اس پر زور دے کے کہا تھا کہ وہ اقرا تھا، جو بار بار آپ سنتے رہتے ہیں تقریروں وغیرہ میں کہ کس طریقے سے اسلام پڑھنے کو اہمیت دیتا ہے، علم سیکھنے کو اہمیت دیتا ہے، وہ چیز معلوم ہوتی. تو اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. اگر آپ ان پانچوں آیتوں کے بارے میں غور کریں گے تو یہ بات بہت واضح طور پر ان پانچوں آیتوں سے سمجھ میں آتی ہے کہ اسلام میں تعلیم کا کیا تصور ہے، پڑھنے اور پڑھانے کا کیا تصور ہے، اور اس کے بارے میں صحیح عقیدہ کیا ہے، ایک مسلمان کا صحیح عقیدہ ہونا کیا چاہیے، وہ ساری چیزیں آپ کو اس کے اندر نظر آتی ہیں. تو سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، اپنے اس رب کے نام سے پڑھیے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے. خلق الانسان من علق، انسانوں کو کیسے پیدا کیا، انسانوں کی پیدائش کیسے ہوتی ہے، اس کی طرف بھی اشارہ کر دیا کہ ایک جمع ہوا خون، اس سے انسانوں کو، اس کو لوتھڑا کہتے ہیں، اس سے انسان کو پیدا کیا. انسان کیسے پیدا ہوتا ہے ہر کوئی اس بات کو جانتا ہے، صرف اشارہ کر دیا گیا کہ پہلے وہ نطفے کی شکل میں ہوتا ہے، پھر خون جمع ہوا خون ہوتا ہے، پھر وہ گوشت کا لوتھڑا بنتا ہے، اس کے بعد فرشتہ آتا ہے، اس میں روح پھونکتا ہے، جو پہلے ایک مرتبہ حدیث کی شرح میں آپ کے سامنے بات آ چکی ہے، اس کی طرف اشارہ کر دیا گیا. یہ ساری چیزیں اقرا کے ساتھ ہیں. اب اس کو ذرا ترتیب پہ غور کیجیے گا پوری آیتوں میں. تو سب سے پہلا لفظ ہم نے آپ سے کہا گیا ہے اقرا، اور اس لفظ کو اللہ کے نام پر بھی مقدم کیا گیا، یعنی بسم ربک الذی خلق، اپنے اس رب کے نام سے. جبکہ ہم جب بسم اللہ کسی بھی کام کے لیے بسم اللہ کہتے ہیں، لیکن پہلا جو ورڈ آیا وہ اقرا آیا، اس کے بعد اپنے رب کے نام سے پڑھیے، اور ساتھ میں یہ بھی کہ جس رب نے تم کو پیدا کیا، تو کیسے پیدا کیا ہے، اس پیدا کرنے کی جو کیفیت ہے، جو مراحل ہیں، جو اس کی اسٹیپ ہیں، وہ ساری اس چیزیں جو ہے اس کی طرف اشارہ بھی کر دیا کہ ذرا اس کو بھی سوچو. اب ایک جملہ بہت آپ سنتے رہتے ہیں اردو میں کہ کوئی بھی آدمی اپنی ماں کے پیٹ سے سیکھ کر نہیں آتا ہے، سنتے رہتے ہیں. اس کو اور ذرا یہ ملا کر کے دیکھیے کہ
कि इंसानों की पैदाइश की तरफ अल्लाह ताला ने इशारा किया इन आयतों में इकरा के साथ कि पढ़िए, पढ़ने की ताकीद के साथ क्या है, अपने रब के नाम से जिसने तुमको पैदा किया। और इंसानों को कैसे पैदा किया, अलग से पैदा किया है, इसीलिए सूरह अलग कहते हैं, उसका नाम जो है सूरह अलग है। सारे इंसानों को जो अल्लाह ने पैदा किया तो इंसान ऐसे ही पैदा होता है। इंसान जब पैदा होता है तो अपनी माँ के पेट से सीख कर नहीं पैदा होता है, वो पढ़ेगा तभी सीखेगा। उसकी ताकीद फरमाई गई कि पढ़िए क्योंकि पढ़ने से सीखोगे। उसके बाद आप ये भी जानते हैं कि ख्वाहिश तो दुनिया में हर एक की होती है कि पढ़े भी और सीखे भी, ख्वाहिश होती है या नहीं? अगर ख्वाहिश की बात करेंगे आप तो यकीनन हर एक को ख्वाहिश होती है। उन आयतों में आप देखेंगे तो ये चीजें हैं, हर एक को ख्वाहिश तो होती है। इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, इकरा वरब्बुकल अकरम। पढ़ो, फिर दोबारा वही हो, पढ़ो अल्लाह ने कैसे पैदा किया है उसको जहन में रखो। हर कोई ऐसे ही पैदा होता है, कोई भी अपनी माँ के पेट से सीख कर पैदा नहीं होता है, सबको इसी तरह से गुजरना पड़ता है। उसके बाद इल्म कैसे आएगा, इकरा पढ़ो, पढ़िए। वरब्बुकल अकरम, और तुम्हारा रब अकरम है, तुम्हारा रब बड़ा करीम है, बड़ा मेहरबान है, बड़ा रहम करने वाला है, बड़ा करम करने वाला है। उसी के करम में से एक बात ये भी है कि अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, जिसने कलम से सिखाया, ये उसका करम है। यानी बात क्या है, सीखने सिखाने का जो इस्लामी तसव्वुर है आपको इन आयतों में बहुत वाज़े अंदाज में नजर आएगा। कोई भी इंसान सीखता है वो अल्लाह के करम से सीखता है। गौर कीजिएगा उन आयतों पर, तो क्या इकरा वरब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, जिसने सिखाया। हमारे पास कुछ भी अगर इल्म आता है तो ये इल्म हमको देने वाला कौन है, अल्लाह ताला। और करम की जो उसकी सिफत है उसके नामों में से एक नाम अल करीम भी है, और यहां पर वह रब्बुकल अकरम आया हुआ है। अल अकरम, अल्लाह तबारक व ताला की करम की सिफत, इसका तकाजा ये था कि अल्लाह ताला इंसानों को इल्म दे, वरना ये इंसान अगर उसके पास इल्म ना आए तो इंसान बोलिए बिल्कुल, इल्म ना हो तो बगैर हाथ और पैर के हो जाए, कुछ भी नहीं कर सकता। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ इसकी, इल्म के ताल्लुक से अल्लाह ताला ने इंसानों को कैसे सिखाया है और ये इल्म इस इंसान को कैसे मुमताज़ करता है दूसरी मखलूकात से, उस पर आप देखेंगे। तो अभी एक मोबाइल सामने रख लीजिए, एक शख्स जिसको मोबाइल के बारे में इल्म ना हो कि ये कहाँ से निकालना है, कैसे करना है, तो ये मोबाइल हाथ में रख करके भी वो किसी दूसरे आदमी की तरफ देखेगा कि भाई जरा ये करके दे दो, वो बगैर हाथ पैर के हो जाता है। जब तक उसके पास ये इल्म नहीं आता है वो हाथ पैर के बगैर हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि वरब्बुकल अकरम, तुम्हारा रब अकरम है, जिसने अल्लज़ी अल्लमा, जिसने सिखाया बिल कलम, कलम से। कलम आम तरीके से लोग अभी कम इस्तेमाल कर रहे हैं या ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं जी, कलम ये कोई जरूरी नहीं है कि वो कोई लकड़ी का या किसी, इससे मतलब नहीं है। एक चीज कलम क्या है, ये लिखने का एक
आला है, लिखने का एक सोर्स है ये, बस इतना ही, उसके जरिए से लिखा जाता। अगर किसी आलिम और गैर आलिम में फर्क करना है आपको, मेरी मुराद आलिम से यहां पर किसी मदरसे में पढ़ने वाले की नहीं है, मतलब आलिम से मतलब क्या है, जानने वाले और न जानने वाले के दरमियान अगर आपको फर्क करना है तो ये फर्क कलम के जरिए से होता है। फिर से कहूं, अगर जानने वाले और न जानने वाले में अगर आपको फर्क करना है तो कैसे करेंगे आप, कलम के जरिए से करेंगे। आप कहते हैं कि ये पढ़ा लिखा है और ये पढ़ा लिखा नहीं है, ये फर्क आप कैसे करते हैं? अगर लिखना आता है तो आप कहते हैं पढ़ा लिखा है, लिखना नहीं आता तो चाहे दुनिया का पूरा इल्म उसके पास मौजूद हो फिर भी आप क्या कहते हैं, पढ़ा लिखा नहीं। दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जिसने कुछ सीखा ना हो, है कोई ऐसा, बोलिए, है कोई ऐसा? कोई नहीं है जिसने कुछ सीखा ना हो। लेकिन पढ़ा लिखा किसको कहा जाता है, जिसको लिखना आता है, जो लिखना सीखता है। यहां से सीखने की शुरुआत होती है। सीखने में इसकी बड़ी अहमियत है कि आदमी लिखना सीखे। लिखना सीखता है तो वो पढ़ता भी है, जो लिखता है फिर वो पढ़ता भी है, वो लिखी हुई चीज पढ़ना भी आ जाता है। इसको कहा जाता है कि आदमी ने सीखा है। लेकिन अगर सुन करके कोई चीज आदमी याद कर लेता है, किसी को देख करके वैसे ही वो चीज करना शुरू कर देता है, तो इसको ये नहीं कहा जाता है कि ये आदमी पढ़ा लिखा, क्योंकि ये तो सारे इंसान करते हैं। आप बहुत अच्छी इंग्लिश बोलते हैं तो अब इसका मतलब ये नहीं कि आप पढ़े लिखे हैं, यह है ये मतलब कि पढ़े लिखे हैं। क्योंकि जो जिनकी मादरी जबान यानी मदर टंग जो इंग्लिश ही हो और घर में बहुत अच्छी इंग्लिश बोली जाती हो तो कौन सी जबान में बात करेगा, वो इंग्लिश में ही बात करेगा, वो उसी जबान में बात करता, बहुत अच्छी जबान में बात करता, हालांकि उसने कहीं सीखा नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो लोग थे वो अरबी जबान, बहुत अच्छी अरबी जबान जानते थे, हालांकि उन्होंने पढ़ना लिखना नहीं सीखा था, तो उनको उम्मी कहा गया। ये कलम के जरिए से इल्म दिया, सिखाया, ये लिखना और पढ़ना आना, ये असल इल्म होता है। अगर ये नहीं आएगा तो फिर इल्म नहीं कहा जाएगा। चीजें बहुत याद रहेंगी लेकिन उसे इल्म नहीं कहा जाएगा। लिखना पढ़ना आना चाहिए। कभी सिर्फ जबान, कोई भी जबान, आप जबान में बात कर लेते हैं तो किसी शख्स को जबान जानने वाला नहीं कहा जाता। वरना यहाँ से जो लोग अरब कंट्रीज में काम के लिए जाते हैं, गल्फ कंट्रीज में काम के लिए जाते हैं, तो वो अरबी अरबों के साथ बोल लेते हैं, जो कुछ उनको कहना होता है कह लेते हैं और जो वो कहते हैं वो समझ लेते हैं। लेकिन आप ये नहीं कहते कि उन्होंने अरबी जबान सीखी, क्योंकि इसको सीखना नहीं कहा जाता है। सीखना कब आता है, जब आदमी लिखना सीखता है, पढ़ना, जो लिखा हुआ है उसको पढ़ना सीखता है, तब उसको कहा जाता है कि आदमी ने ये चीज सीखी है जो है। तो अब फिर से उसकी तरफ आइए, इन आयतों की तरफ, कि इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक। तरतीब देखेंगे आप इन आयतों में तो क्या है, सबसे पहले पढ़ने का हुक्म, फिर इंसानों की पैदाइश का जिक्र और कैसे इंसान पैदा हुआ है उसका जिक्र, उस जिक्र के बाद फिर कहा गया कि इकरा पढ़ो, क्योंकि माँ के पेट से पढ़ के नहीं आए हो, पढ़ो। और हर इंसान ऐसे ही आता है और आने के बाद ही सीखता है। एक दूसरा यहां पहलू ये भी आप जानते हैं,
कि दूसरी जो मखलूकात हैं अल्लाह ताला की, वो माँ के पेट से पैदा होते ही वो फितरी तौर पर सीख करके आते हैं। इंसानों में और दूसरी बाज जानवरों वगैरह की बात या जो है और मखलूकात की बात दुनिया के अंदर, वो अल्लाह ताला की तरफ से वो जब पैदा होते हैं तो सीखे हुए ही पैदा होते हैं। इंसानों का वो मामला नहीं है। इंसान पैदा होता है तो पैदा होने के बाद जब पढ़ेगा तो सीखेगा, इकरा कहा गया उसके लिए। मछली के बारे में आपने ये उर्दू में बात सुनी होगी कि मछली के बच्चे को तैरना किसने सिखाया, बता सकते हैं किसने सिखाया तैरना? हाँ, वो वैसे ही पैदा ही होता, अपनी पैदाइश के लिहाज से वो तैरना सीख करके आता, यहां दुनिया में आकर के नहीं सीखता है वो। मछली के बच्चे कहाँ, पानी में ही ना पैदा होते, उसी पानी में पैदा होते ही वो तैरना शुरू कर देता है, उसको सीखना नहीं रहता। परिंदों को उड़ना वो खुद ही जो पैदा हुए हैं उसी के लिहाज से। मुर्गी का बच्चा आप छोटे छोटे देखेंगे, वो पैदा होते ही अपने ठोंक मारना जो शुरू कर देता है, वो अल्लाह ताला ने उनको वैसे ही पैदा किया, उनके लिए सिखाने का मसला नहीं आता। लेकिन इंसानों का ऐसा मसला नहीं है। पैदाइश की तरफ इशारा करके अल्लाह ताला ने फिर कहा इकरा, पढ़ो, आप पढ़ करके सीखोगे। इकरा व रब्बुकल अकरम, तुम्हारा रब बड़ा करीम है, ये उसका बड़ा करम है। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, जिसने कलम जैसा तुम्हें एक कलम जैसी एक नेमत दी है और उस नेमत से तुम लिखना पढ़ना सीखते हो। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम अल्लमल इंसाना मा लम यअलम। उसके बाद इंसान चाहे जितना भी सीख ले, पढ़ता है सीखता है जितना भी सीख ले, लेकिन हमेशा उसको ये समझना चाहिए कि हमको ये सिखाने वाला अल्लाह ताला, अल्लज़ी अल्लमल इंसान मा लम यअलम, जिसने इंसान को वो सब कुछ सिखाया जो इंसान जानता नहीं था। आज इंसान ने इतनी सारी चीज़ें दुनिया के अंदर ईजाद कर ली हैं और रोज़ नई नई चीज़ें आपके सामने आ रही हैं, ये सारी चीज़ें ये इल्म देने वाला कौन है? अल्लाह ताला। ये इंसान माँ के पेट से तो सीख के नहीं आया, लेकिन आने के बाद जब इसने पढ़ना शुरू किया अल्लाह के नाम से, तो अल्लाह ताला ने उसके अंदर ये सारी सलाहियतें रखी कि ये सारी चीज़ें अल्लाह ने उसको सिखा दी। अब आप देखें कि पहली जो वही आई है, पहली मर्तबा जो वही आई है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और बेदारी की हालत में आई है, पूरी वही में क्या चीज पाई जाती है? पूरी वही में सिर्फ पढ़ने सीखने सिखाने की बात है। पहली वही इसीलिए आई, पढ़ने सीखने और सिखाने की बात। अल्लाह तबारक व तआला इंसानों को कैसे सिखाता है, पूरी बातें इन पांच आयतों में है। आगे दूसरी बातें हैं वो नहीं नाजिल हुई थी, सिर्फ वही पांच आयतें जिसमें पढ़ने और सीखने की सिखाने की बात है वही आयतें नाजिल हुई थी और जिब्रील अलैहिस्सलाम उसके बाद चले गए। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत क्या होती है, आप मैंने आपसे पिछले हफ्ते ये कहा था कि आप खुद भी समझ सकते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान हो गए, बहुत परेशान हो गए। इस तरह से तन्हाई में फरिश्ते का आकर के, और वो भी आकर के जिस्म से अच्छी तरह से लगा करके सीने से दबाना, तकलीफ होना आपको उसमें बहुत ज़्यादा, और उस वक्त तक न छोड़ना जब तक आप पढ़ना ना शुरू कर दें, तो ये जो कैफियत हुई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा गए।
परेशान हो गए। ये परेशान होना एक फितरी चीज है इंसान की। कभी भी इन चीजों की वजह से भी जब आदमी उसको उसी पहलू से नहीं देखता है तो बहुत सारे सवाल आते हैं, परेशान होता रहता है। इसीलिए मैंने सोचा कि आपके सामने जिक्र कर दें, वरना एक इंसान के पास खौफ सिर्फ अल्लाह ताला ही का होना चाहिए। लेकिन कुछ इंसानी खौफ होता है, इंसानी तबीयत, उसका नेचर है कि कभी किस हालात की वजह से परेशान हो जाता है, डर जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लम की कैफियत भी बिल्कुल यही हुई कि आप परेशान हुए, जैसे ही जिब्रील अलैहिस्सलाम गए वैसे ही आप अपने घर वापस आए। घर में आपके कौन हैं? आपकी बीवी, और तो कोई नहीं। घर में आपकी बीवी है, बच्चियां भी रहेंगी, लेकिन यहां तज़किरा सिर्फ बीवी का है, क्योंकि सीरत में जिस चीज को अहमियत हासिल है वो है हमारे लिए कि नसीहत का क्या पहलू है। उस चीज को सामने रखने के लिए यहां जो बीवी का किरदार है, अल्लाह के रसूल सल्लम की बीवी का, अम्मा खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा का जो किरदार है, उसको ख़ास तरीके से सीरत की किताबों में भी, हदीस की किताबों में भी पेश किया गया। जब आप घर पे आए बड़े घबराए घबराए से परेशान हो करके, तो आपकी बीवी अम्मा खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा उनके पास आकर के कहा कि मुझे चादर ओढ़ा दो। अभी तो इतने डरे और सहमे हुए थे कि अभी कुछ कह भी नहीं सकते थे, कहने की पोजीशन में भी नहीं थे कि कुछ कह सके। पहले ये जरा कैफियत खत्म हो जाए तो आकर के लेट गए, और लेटने के बाद जब थोड़ा तबीयत संभली आपकी, तो उसके बाद आपने अपनी बीवी के सामने पूरी बात जो गारे हेरा में पेश आई थी, पूरा वाकया आपने कह सुनाया, बीवी को अपने कह सुनाया। ये अगर ख्वातीन उन तक अगर ये बात पहुंच रही है, या जो भी आइंदा ख्वातीन इसको सुने, इस जो है सीरत के इस दर्स को, तो हम ख़ास तरीके से ये चाहते हैं कि उनकी तवज्जो इस पर ज़्यादा होनी चाहिए कि यहाँ पर अम्मा खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी होने और परेशानी के इस वक्त में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिलासा देने और तसल्ली देने वाला जो किरदार अदा किया है, जो रोल उन्होंने अदा किया है, उसको हमेशा बीवियों को अपने शौहरों के लिए सामने रखना चाहिए। जो बड़ी अहम चीज़ है, जो पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत में उनकी बीवी हाजर के ताल्लुक से हम पढ़ते रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में मक्के की इस ज़िंदगी में रसूल बनाए जाने के बाद, पहली वही के नाजिल होने के बाद, एक बीवी अपने शौहर को कैसे तसल्ली देती है और परेशानी के वक्त में कैसे उसके साथ खड़ी होती है, और किस तरीके से अपने शौहर के दिल से इस खौफ को दूर करने की कोशिश करती है। ये पूरा जो अम्मा खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा का किरदार है, ये बहुत अहम चीज़ है, जो हर खातून को अपने शौहर के साथ इस तरह का मामला हर खातून को रखना चाहिए। शौहर अगर कभी परेशान रहा, किसी परेशानी में मुब्तला है, तो बीवी को उसकी परेशानी कैसे दूर हो सकती है उसके लिए कोशिश करनी चाहिए, तसल्ली देना चाहिए, तसल्ली के दो बोल बोलने चाहिए उसके लिए, इसके बजाय कि उसकी परेशानी को सुन करके और परेशानी का और एक सबब बन जाए। जो ऐसा होता है या नहीं, तो किसी को बहुत समझदार बीवी मिल जाए तो अल्लाह ताला की ये बहुत बड़ी नेमत है, समझ लीजिए बहुत बड़ी नेमत है ये। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए कहते थे कि अद्दुनिया कुल्लुहा मता,
خیر المتاع الدنیا المرأة الصالحة. دنیا کیا ہے؟ صرف سامان ہے چند دن کے لیے، لیکن اس دنیا کے زندگی کا سب سے بہترین سامان نیک عورت ہے. نیک بیوی کسی کو مل جائے اس طرح سے، جو حالات کو اتنی سمجھنے والی ہو، جو مکے کی زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شکل میں موجود تھی، ایسی کسی کو بیوی مل جائے تو بہت بڑی سعادت کی بات ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اربعون من السعادت، اس میں سے آپ نے ایک چیز یہ بھی ذکر کیا کہ کسی کو نیک بیوی مل جائے، بڑی سعادت کی بات. دنیا میں چار چیزیں ہیں، اس میں سے ایک بیوی جو ہے، اچھی بیوی، نیک بیوی اگر کسی کو مل جاتی ہے تو یہ بڑی سعادت کی بات ہے اس کے لیے. جو اچھا گھر بھی، کشادہ گھر دوسری چیز ہے، اور تیسری چیز ہے اچھی سواری. اچھی سواری مطلب اس کا اچھے ماڈل کی بہت مہنگی گاڑی نہیں ہے، بس ایک ایسی سواری جو کم سے کم مطلب یہ نہ ہو کہ کھٹارا کی شکل میں کہ کہیں بھی کھڑی ہو جائے اور چلے ہی نہ، تو ایسا نہ ہو، ایک ایسی ٹھیک ٹھاک گاڑی جو زندگی کی گاڑی کو کھینچتے ہوئے چلے ہو. تو یہ آپ نے جو ہے چار چیزیں بیان کی، ایک بیوی، گھر، گاڑی اور اولاد یا پڑوسی. پڑوسی اولاد نہیں، ہاں یہ الگ ہے، اولاد کی بھی اہمیت ہے لیکن اس میں اولاد نہیں ہے. چوتھی چیز وہ ذہن میں جو ہے اس وقت نہیں آئی، لیکن ہمارا مقصد یہاں پہ نیک بیوی کا تھا. یہ یقین ہے کہ اس میں اولاد کا ذکر نہیں ہے، تو نیک بیوی کا تھا تو ہم نے اس کے طور پر یہ آپ کے سامنے بیان کیا گیا. اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نیک بیوی کا کردار کیسے ادا کیا؟ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر کے آپ کے سامنے پوری کیفیت بیان کرتے ہیں تو کیا کہتی ہیں؟ سب سے پہلے کلا لا یخزیک اللہ ابدا، کلا لا یخزیک اللہ ابدا. صحیح بخاری میں پہلی وحی کی جو تفصیل ہے اس میں یہ الفاظ آئے ہوئے ہیں کہ کلا لا یخزیک اللہ ابدا، آپ ہرگز نہ ڈریے، اللہ تعالیٰ آپ کو رسوا نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو ذلیل نہیں کرے گا، رسوا نہیں کرے گا. تسلی کے جو دو بول بولے بیوی نے یہ کتنے قیمتی ہیں، اسے آپ سنیے کیا کہتی ہیں آپ کی بیوی کی کلا لا یخزیک اللہ ابدا، ہرگز نہیں، اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا، اللہ آپ کو ذلیل نہیں کرے گا، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، واقعے کی وجہ سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں اللہ تعالیٰ رسوا نہیں کرے گا؟ آپ میں ایسی کیا خوبیاں ہیں؟ ان خوبیوں کو بیان کرتے ہوئے کہتی ہیں اِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمَ. پہلی چیز یہ بیان کی کہ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں. صلہ رحمی یعنی صلہ رحمی کرتے ہیں جی، رشتوں کو جوڑتے ہیں. یہ بات ذہن میں رکھیے، وصلہ کبھی پڑھے ہوں گے آپ تھوڑی عربی میں، تو وصلہ کے معنی عربی میں جوڑنے کے ہوتے ہیں، جوڑنا، وصلہ جوڑنا، اسی سے یہ لفظ بنا ہوا ہے. اور رحم یہ جو انسان پیدا ہوتا ہے ماں کے رحم سے، تو اس سے جو رشتے بنتے ہیں ان رشتوں کو جوڑنا. اِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمَ، آپ رشتوں کو جوڑتے ہیں، رشتوں کو کاٹتے نہیں ہیں. آپ کی خوبیاں کیا ہیں؟ پہلی خوبی یہ بیان کیا اِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمَ، آپ رشتوں کو جوڑتے ہیں. اور اس کے بعد کہا وَتَكْسِبُ الْمَعْدُومَ، اس کے معنی کئی کیے گئے ہیں لیکن وہ سب کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں.
कि आप गरीबों के लिए कमाते हैं, आप खुद कमा करके गरीबों पर खर्च करते हैं, मिस्कीनों पर खर्च करते हैं, यतीमों पर खर्च करते हैं, बेवाओं पर खर्च करते हैं। मुआशरे के लोग जो लाचार मजबूर किस्म के लोग हैं, आप उनकी मदद करते हैं, उनके ऊपर खर्च करते हैं, खुद कमाते हैं और दूसरों पर खर्च करते हैं। इंसान दो तरह के होते हैं, हमने आपसे कहा, एक जो कमा कर दूसरे पर खर्च करते हैं और दूसरे जो दूसरों का कमाया हुआ उनसे लेकर खाते, ऐसे ही होता है ना। या तो कमा करके आदमी खाता भी है, खिलाता भी है, और एक यह है कि दूसरों की तरफ देखता है, वो कमा करके लाएंगे तो खिलाएंगे तो खाएंगे, वो कुछ देंगे तो जो है जितना दे दें, बस अल्लाह का करम है, वो खा लेंगे। तो ये भी बड़ी तारीफ की बात होती थी अरबों के यहाँ खास तरीके से, कि कोई शख्स कमा करके खुद भी खाए और दूसरों को भी खिलाए। दूसरे जो गरीब हैं, मिस्कीन हैं, लाचार हैं, परेशान हाल हैं, उनके लिए भी रोजी रोटी का इंतज़ाम, यानी खाने पीने का जो है इंतज़ाम करे। उसे तो देने वाला अल्लाह ताला है, लेकिन सबब किसी को भी बना देता है, किसी भी इंसान को बना देता है। तो दूसरी खूबी आपकी ये बयान फरमाई। तीसरी बात ये बयान फरमाई कि वतहमिलुल कल्ला, तहमिलुल कल्ला, बोझ को उठाते हैं। इसका लफ्जी माना उर्दू में होता है बोझ को उठाते हैं। ये बोझ उठाना कई तरह से होता है, कभी किसी आदमी का बोझ बहुत ज़्यादा है तो आपने उसके सर पर उठा दिया, या कुछ हिस्सा खुद भी उठा करके उसकी मदद कर दिया, ये भी बोझ उठाना होता है। बोझ उठाना ये भी है कि जो मुआशरे में गरीब मिस्कीन लोग हैं, छोटे यतीम बच्चे हैं, जिनकी जिम्मेदारी देखभाल किसी न किसी को करनी है, आप ऐसे लोगों की देखभाल की जिम्मेदारी अपने ऊपर लेकर के आप उनका बोझ खुद उठा लेते हैं। सो कहते हैं तहमिलुल कल्ला, और कहा व तकरी अद्वैफा, और ज़ैफ़ कहते हैं मेहमान को, गेस्ट को, मेहमान की मेहमान नवाजी करते हैं आप। जो मैं ज़्यादा तफसीलात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ आपको सिफात बयान करूँगा, मेहमान की मेहमान नवाजी करते हैं। उसके बाद कहा वतुईनु अला नवाइबिल हक़, और जिनको मुसीबतें आ जाती हैं, कभी भी मुसीबत, उसको नवाइबुल हक़ कहते हैं, जो कभी एक कम्युनिटी पर, एक यानी बहुत से लोगों पर अचानक कोई मुसीबत आ जाती है, परेशानी आ जाती है, जो अभी करीब में आपने चेन्नई के बारे में सुना, करीब में इस तरह की परेशानी, फ्लड आ गया, बारिश नहीं हुई, किसान की खेती सही नहीं हुई, सब परेशान हाल है, अचानक जो लोगों पर मुसीबतें आ जाती हैं, परेशानियां आ जाती हैं, तो ऐसे मौक़ों पर आप आगे बढ़ करके लोगों की मदद करते हैं। तो इन वाला नवाइबिल हक, एक आखिरी बात जो बाज़ रिवायतों में है वो है व तस्दुकुल हदीसा, और सच्ची बात कहते हैं, सच्ची बात कहते हैं, आप झूठ नहीं बोलते। कितनी चीज़ें हैं उसमें? छः। कितनी हैं? छः। छः चीज़ें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात में किसने बयान किया? आपकी बीवी ने बयान किया, और कहा कि जिस शख्स के अंदर ये छः सिफतें पाई जाएं, उसको किसी का क्या डर हो सकता है? उसको डरने का क्या, वो क्यों डरेगा? उसको तो अल्लाह ताला रुसवा नहीं करेगा, उसके लिए डरने का मामला क्या है? इन छह चीजों में कॉमन क्या है? यानी ऐसा होता है कि बहुत सी चीजें होती हैं तो पहले देखा जाता है कि उसमें कॉमन क्या है। अभी आजकल के एग्जाम में ऐसा बहुत सवाल होता रहता है,
तो ये छह चीजों में बताइए कॉमन क्या। मैं ऐसे सवाल करता रहता हूँ बीच बीच में ताकि आप लोगों को भी थोड़ा दिमाग आप लोगों का भी चलता रहे। छह चीजों में कॉमन क्या है? हाँ, लेकिन इन छह आदमी कोई करता है नहीं करता वो मतलब नहीं। यानी छह जो सिफतें बयान की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इन छह चीजों में कॉमन क्या है? हाँ, रहम दिली। रहम दिली यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहम दिल थे जी। और कोई कुछ कह रहे थे जी? वो खाना वगैरह खिलाना सारी चीजें उसके अंदर हैं। और कोई ये छह चीजों में जो कॉमन चीज है वो ये है कि आप सिर्फ अपने लिए नहीं जीते हैं बल्कि दूसरों के लिए। उस पर सारी चीजें जो आप लोगों ने कहा वो आ गई, लेकिन हम कहना क्या चाहते हैं कॉमन चीज जो छह के अंदर भी पाई जाती है, जिसको आज की जमान में सोशल एक्टिविटीज कह लेते हैं। ये बड़ी अहम चीज है, तो मैंने सोचा कि आपके सामने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये छह सिफात जो यहाँ जिक्र की गई हैं, छह सिफात, इन छह सिफात के ताल्लुक से खास तरीके से अम्मा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने जिक्र किया। और ये छह सिफात हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने सही बुखारी की शरह लिखी है वो अपनी शरह में लिखते हैं कि ये उसूले मकारिम है, यानी इंसान की आला अखलाक, गुड मैनर जिसे आजकल कहते हैं, ये उसके उसूल हैं, उसकी बुनियादी बातें जो दुनिया का कोई भी इंसान जो इंसान है जरूर उसकी तारीफ करें। ये वो सोशल एक्टिविटीज हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल बनाए जाने से पहले करते रहे, क्योंकि रसूल बनाए जाने के बाद की बात नहीं कर रहे हैं। ये क्या कह रही है कि आपकी जिंदगी ऐसी गुजरी हुई है। और जो एक सोशल वर्कर होता है सही माने में, मैं ये सोशल वर्कर आजकल बहुत सारे लोग उसका लगा लेते हैं जो है कि हम सोशल वर्कर हैं, हालांकि वो लोगों की जेबें काटते रहते हैं वो अलग मसला है। तो हम उनके बारे में नहीं कह रहे हैं, हम अल्लाह के रसूल सल्लम के बारे में कह रहे हैं कि उनकी सिफात जो अम्मा खदीजा रदी अल्लाह तआला ने बयान फरमाई, ये सारी की सारी चीज़ें मुआशरे की वो आला कदरें हैं, वो गुड मैनर हैं जो हर इंसान के अंदर पाई जानी चाहिए। और जब इंसान के अंदर ये चीज़ पाई जाती है तो हर कोई उसका एहतराम भी करता है, उसका ख्याल भी करता है और उसके लिए डरने का कोई मामला नहीं होता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सिफात बयान की, ये हमने आपसे कहा कि ये उसूले मकारिम है। क्या है ये उसूले मकारिम? यानी मकारिम कहते आला अखलाक, बहुत ऊंचे अखलाक। ऊंची अखलाक की जो बुनियादें हैं यही हैं। अब देखिए इसमें से हम आपको क्या क्या है उसको अलग अलग करके आप पेश करते हैं। आपको सबसे पहले कहा कि आप सिला रहमी करते हैं यानी रिश्तों को जोड़ते हैं। इंसान दुनिया में अकेला नहीं होता है, आता है तो साथ में रिश्तों को खुद ब खुद लेकर के आता है। ये रिश्ते भी बनाने वाला अल्लाह ताला है। ये रहम से रिश्ते जो जुड़ते हैं, जैसे ही पैदा होता है तो उसका कोई बाप होगा कोई माँ होगी लाजमी तौर पर। बाप के अगर और भाई वगैरह हैं तो चचा भी हो गया, बाप के बाप जिंदा हैं तो दादा भी हो गया। तो पैदा होते ही ये रिश्ते इंसान लेकर आता है दुनिया, ये रिश्ते खुद ब खुद उसके साथ आते हैं, इंसानों के साथ आते हैं। तो सबसे पहली चीज अखलाक में इंसान के सबसे पहली चीज यही आती है कि इंसान
सिला रहमी करता है, इंसान सिला रहमी करता है। जो रिश्ते अल्लाह ने बनाए हैं उसकी पैदाइश के साथ जो रिश्ते जुड़े हुए हैं, इंसान उनके साथ अच्छा सलूक करता है, ये उसके आला अखलाक की पहचान होती है। उसके बाद मुआशरे में ज़्यादा परेशानी उन लोगों की जो कमज़ोर होते हैं, यतीम हैं, गरीब हैं, मिस्कीन हैं, जिनसे हमारा कोई खून का रिश्ता तो नहीं है लेकिन हमारी इंसानी बिरादरी में तो शामिल है, हमारे जैसे वो भी इंसान हैं, उनकी किसी को कोई पूछ कर देखने वाला नहीं होता, वो अल्लाह अखलाक नहीं होते। ये दूसरी चीज़ मेहमान नवाजी का जिक्र है उसमें। अब तीसरी बात यह है कि आदमी अपने शहर में उसके पास पैसा भी होगा, उसके पास सारी सहूलतें भी होंगी, लेकिन जब किसी और शहर में मेहमान बन करके आता है तो उसके अपने रिश्तेदार वहाँ सामने नहीं होते, अजनबी होता है, अजनबियत के उस माहौल में उस शख्स की मेहमान नवाजी करना ये बड़ा जो है बड़े ऊंचे अखलाक की बात मानी जाती है। सच्ची बात कहना, कभी इंसान अच्छा होता है, खाता पीता कमाने वाला, लेकिन अचानक कोई मुसीबत आ जाती है, जैसे भी चेन्नई की मैंने मिसाल दी आपको, इंसान परेशानी के दौर से गुजरने लगता है, ऐसे वक्त में जा कर के उसकी दिलजोई करना, उसकी मदद करना। अब आप बताइए कि मुआशरे में जो लोगों की ज़रूरियात है, एक बात जो है बोझ उठाना, जो भी मुआशरे में जिसको भी जो ज़रूरत है, कहीं रास्ता सही नहीं है, कहीं कुछ और परेशानी है, लोगों की किसी भी तरह की परेशानी, उसमें काम आना, उसमें मदद कर देना। कौन सी आज के ज़माने के लिहाज से सोशल एक्टिविटीज़ हैं जो इसमें नहीं आती हैं, बताइए, हैं कोई? सारी सोशल एक्टिविटीज़ इसके अंदर आ जाती हैं, ज़रूरतमंदों की मदद करने में, ये बहुत सी चीज़ें। आज किसी को तालीम के लिहाज से कोई ज़रूरत है, कोई आदमी उसको हेल्प कर दे, मदद कर दे, ये सब भी उसके अंदर आती है। ये उसूले मकारीम कहलाते हैं, और जो इंसान इसका पुतला बन जाए, यानी उसूले मकारीम को इख्तियार कर ले, तो याद रखिए अल्लाह ताला उसे जलील नहीं करेगा, रुस्वा नहीं करेगा, अल्लाह ताला उसको बेरे यारो मददगार छोड़ नहीं देगा। ये तसल्ली की बातें किसने कही? अम्मा आयशा रदी अल्लाह, अम्मा खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। ये तो बात थी जो आपने तसल्ली के लिए कही थी, इसीलिए ये भी कहा जाता है कि सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाली आपकी बीवी है, सबसे पहले, क्योंकि पहली वही की सबसे पहले ये बात आपने किसके सामने बयान की? खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने, जिन्होंने ये नहीं सोचा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कहीं भूत परीत का कोई साया हो गया होगा, कोई और चीज हो गई होगी, कुछ भी नहीं सोचा। ये जाहिरी जो उस वक्त जबान के जरिए से आपको तसल्ली देना हो सकता था वो उन्होंने किया, और फिर मजीद तसल्ली के लिए आपको लेकर के वरका बिन नौफल के पास गए। ये आप नाम बार बार सुनते रहते हैं सीरत में। अभी तसल्ली के लिए यहीं पर बात खत्म नहीं हो गई, तसल्ली की, तसल्ली के लिए, मजीद तसल्ली के लिए लेकर के कहाँ गई? वरका बिन नौफल के पास गई। अब उसके पास जाकर के क्या जो है चीज होती है, उसके लिए आपको कुछ इंतजार करना पड़ेगा मेरे ख्याल में, कि हाँ, या इंतजार ना करवाएं आपको, तो थोड़ा आपको इंतज़ार करवाना चाहिए कि वरका बिन नौफल के पास जब ले करके गई तो वहाँ क्या शक्ल हुई। लेकिन ये बात तो है कि तसल्ली के लिए वरका बिन नौफल के पास ले करके गई मज़ीद तसल्ली के लिए, तो
उससे भी एक बात हमको समझ में आती है कि कभी अगर खुद से कोई मसला हल नहीं होता तो जो उसका जानकार हो उसके पास जा करके मसले को पेश करना चाहिए मसले को हल करने के लिए। ये भी है और ये भी इससे बात समझ में आती है कि इस्लाम जो सबसे पहले फैला है, आप में से बहुत सारे लोग हैं जो दावत का काम भी करते होंगे, बहुत सबसे पहले इस्लाम की जो दावत लोगों तक पहुंची और लोगों ने इस्लाम की दावत कबूल की है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत से पहले की वो ज़िंदगी, जिस ज़िंदगी में आला अखलाक के आप हामिल रहे हैं, जिस ज़िंदगी में वो सिफात आपके अंदर रही हैं जिन सिफात का जिक्र अम्मा खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने किया है। आपकी बीवी क्यों इस्लाम कबूल कर ली फौरन फौरन? इसलिए कि आपके अंदर वो अखलाक थे। आपके दोस्त अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हों ने सुना तो उन्होंने भी फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। क्यों? इसलिए कि दोस्त अपने दोस्त को बहुत करीब से जानता है। आपके गुलाम जैद बिन हारिसा जो आपके साथ बराबर रहते थे, सुना उन्होंने और फौरन कबूल कर लिया। आपके चचा जाद भाई जो बचपन से ही, यानी वो छोटे थे अभी, तो उनका जो बचपन था आपके चचा जाद भाई अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का, वो अपने बचपन में आपके साथ रहे हैं, आपको देखा है करीब से। जैसे ही आपने इस्लाम की बात की फौरन उन्होंने कबूल कर लिया। तो इस्लाम कैसे फैला है? कौन सी वो तलवार थी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवी पर चलाई, और कौन सी वो तलवार थी जो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की गर्दन पर रखी थी इस्लाम कबूल करने के लिए, जो खामखा की बहस है। इसीलिए सीरत पढ़ने का यही फायदा होता है कि इन सब पहलुओं को खास तरीके से जहन में रखा जाए। अक्सर लोग सवाल करते कहते रहते भाई इस्लाम तो जो है तलवार के जोर से फैला, मुसलमानों ने तो तलवार के जरिए से इस्लाम को फैलाया। क्रिश्चियन कम्युनिटी की तरफ से इस तरह की चीजें बहुत आती रहती हैं कि हम तो भाईचारे और मोहब्बत से अपना दीन फैलाते हैं, मुसलमानों ने तलवार के जरिए से फैलाया। यहीं से इस्लाम की ये किरणें दुनिया के अंदर फैलना शुरू हुई हैं। आपके हाथ में न कोई तलवार थी न कोई और चीज थी, आपकी जो खुली हुई किताब जिसमें उसूल मकारिम यानी सोशल एक्टिविटीज आपकी, ये आपके साथ थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही चीज उस वक्त जो है आपकी दावत में अल्लाह ताला के फ़ज़लो करम के बाद सबसे ज्यादा जो है मुआविन और मुमिद और मददगार साबित हुई थी, जिसकी वजह से इस्लाम लोगों में फैला था। वरखा बिन नौफल के पास लेकर के गई तो वहाँ क्या मामला हुआ इंशाअल्लाह आपके सामने। अब मैं आज ये नहीं कह रहा हूँ कि आइंदा हफ्ते, क्योंकि आइंदा हफ्ते दर्स नहीं है और बाज़ जो है भाइयों को भी हमारे वो भी जो है बिज़ी हैं और बाज़ प्रोग्रामों की वजह से, बाज़ प्रोग्राम जो हैं वो उसकी वजह से कुछ हमारे भाई जो है उसमें बिज़ी हैं, तो प्रोग्राम जो है आइंदा हफ्ते आपका ये दर्स नहीं है इंशाअल्लाह। उसके बाद वाले हफ्ते में आपको वरखा बिन नौफल के पास लेकर चलेंगे, जो अभी जिंदा नहीं है, हम लेकर नहीं चलेंगे बल्कि अम्मा खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर जो गई हैं उसका तज़किरा आपके सामने पेश करेंगे। अगर कोई सवाल हो तो आप सवाल कर सकते हैं।